है फ्रेंड्स, अगर आप अपने लैपटॉप की स्पीड को मैसिवली इंक्रीज करना चाहते हो तो आपके लैपटॉप में एक एसएसडी होना बहुत ही कंपलसरी है। और ज्यादा स्टोरेज के लिए तो आपको एक हार्ड डिस्क की भी जरूरत पड़ सकती है। लेकिन ज्यादातर पुराने लैपटॉप्स में आपको कोई डेडिकेटेड एसएसडी स्लॉट देखने को नहीं मिलता और उसमें सिर्फ और सिर्फ एक ही हार्ड डिस्क लगा हुआ होता है। तो ये वीडियो उन लोगों के लिए है जिनके लैपटॉप में ड्यूअल स्टोरेज का ऑप्शन नहीं है, फिर भी चाहते हैं कि अपने लैपटॉप की स्पीड और स्टोरेज को दोनों बढ़ाएं। अगर आपको जानना है कैसे, तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहिए। है फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू द चैनल। अगर आप मुझे पहली बार देख रहे हो तो मेरा नाम है मोहन और आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि हम कैसे अपने पुराने लैपटॉप में एसएसडी और हार्ड डिस्क को दोनों को एक ही साथ इंस्टॉल करके उसकी परफॉर्मेंस और स्टोरेज को बढ़ा सकते हैं। देखिए दोस्तों, इस वीडियो में मैंने हर एक स्टेप्स के बारे में आपको डिटेल में समझाया हुआ है और इस प्रोसेस को करते वक्त आपको क्या क्या प्रॉब्लम्स आ सकती है उसके बारे में भी डिटेल में एक्सप्लेन किया हुआ है। तो मेरी ये रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को बिना स्किप किए देखिए, वरना इस प्रोसेस को करते वक्त आपको पैसे और टाइम दोनों भी बर्बाद हो सकते हैं। सो वॉच इट केयरफुली। तो चलिए पहले हम अब एसएसडी को इंस्टॉल कर लेते हैं, उसके बाद हार्ड डिस्क को इंस्टॉल करेंगे। तो उसके लिए हमें अपने लैपटॉप की बैक पैनल को ओपन करना होगा। आप सिंपली पीछे के स्क्रूज को निकाल के इसे ओपन कर सकते हो। अगर आपके लैपटॉप में बैक पैनल बैटरी से अटैच्ड है तो पहले आपको अपने लैपटॉप से बैटरी को अनप्लग करना होगा। उसे कैसे करना है जानने के लिए आप अपने लैपटॉप की यूजर मैनुअल को पढ़ सकते हो। मैं यहाँ पर थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर रहा हूँ क्योंकि शायद ये आपके लैपटॉप में अलग हो सकता है। अब यहाँ से पूरा प्रोसेस सेम रहता है हर एक लैपटॉप में। आप यहाँ पर देख सकते हो इस लैपटॉप में कोई एक्स्ट्रा स्लॉट नहीं है एसएसडी लगाने के लिए, तो हम इस हार्ड डिस्क में ही इस एसएसडी को लगाएंगे। मैं यहाँ पर HP का 500 GB वाला SATA SSD यूज कर रहा हूँ। आप चाहे तो किसी भी कंपनी का यूज कर सकते हो या फिर 240 GB वाला SSD भी यूज कर सकते हो। 240 GB का SSD आपके लिए मोर देन इनफ हो जाता है। अब इन सारे स्क्रूज को टाइट करने के बाद इसे सेम वैसे ही फिट कर देना होगा जैसे पहले इसमें हार्ड डिस्क लगा हुआ था। अब हम इस हार्ड डिस्क को लगाएंगे। अगर आप अपने लैपटॉप में सीडी या फिर डीवीडी ड्राइव का पोर्ट है तो आप उसमें हार्ड डिस्क को लगा सकते हो। उसके लिए आपको एक कैडी की जरूरत पड़ेगी। ये कैडी आपको आराम से 200-300 रुपए में मिल जाएगी। अगर आपके लैपटॉप में सीडी या डीवीडी ड्राइव का ऑप्शन नहीं है तो आप एक हार्ड डिस्क एनक्लोजर का इस्तेमाल करके आपके इंटरनल एचडीडी को एक्सटर्नल स्टोरेज डिवाइस की तरह यूज कर सकते हो। तो चलिए हम कैडी वाला मेथड देख लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आप अपने लैपटॉप में हार्ड डिस्क एंड एसएसडी को दोनों का इस्तेमाल करना चाहते हो तो आप मेक श्योर रहे कि एसएसडी को हमेशा हार्ड डिस्क बे में ही इंस्टॉल करें और हार्ड डिस्क को आप कैडी में इंस्टॉल कर सकते हो। इससे क्या होगा कि आप अपने एसएसडी को फुल पोटेंशियलिटी तक इस्तेमाल कर सकते हो, क्योंकि ऐसा करने से SATA ट्रांसफर स्पीड बढ़ जाती है। तो मेक श्योर रहे कि एसएसडी को हमेशा हार्ड डिस्क बे में ही इंस्टॉल करें। देखिए दोस्तों, इस लैपटॉप के साथ 500 GB वाला हार्ड डिस्क आया हुआ था, तो मैं एक्स्ट्रा स्टोरेज स्पेस के लिए 1 TB का हार्ड डिस्क यूज कर रहा हूं और ये वाला कैडी इस्तेमाल कर रहा हूं। अगर आपको इन सारे प्रोडक्ट्स के डिटेल्स में जानकारी चाहिए तो इनका बेस्ट बाय लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप चाहे तो वहां पर जाके चेक कर सकते हो। लेकिन दोस्तों, कैडी को खरीदने से पहले आपको यह चेक कर लेना होगा कि आपके लैपटॉप में कौन सा वाला कैडी लगेगा। यहाँ पर आपको मेनली 2 साइज के कैडी देखने को मिलते हैं, एक है 9.5 mm एंड दूसरा 12.7 mm। उसे चेक करने के लिए सिंपली आपको डिवाइस मैनेजर में जाना होगा एंड DVD CD रोम में जाके इस कोड को गूगल करना होगा। वहां पर आपको उसका करेक्ट साइज का इंफॉर्मेशन मिल जाता है। इसमें भी आपको 2 टाइप्स देखने को मिलेंगे, एक है यूनिवर्सल एंड दूसरा यूनिबॉडी। लेकिन आपको यूनिवर्सल कैडी ही खरीदना होगा क्योंकि यूनिबॉडी कैडी सिर्फ और सिर्फ 2008 से 2011 के बीच के एप्पल मैकबुक में ही लगता है। बाकी के सभी विंडोज लैपटॉप में यूनिवर्सल कैडी ही लगेगा, क्योंकि यूनिवर्सल कैडी में आउटसाइड पोर्ट इनसाइड पोर्ट से थोड़ा छोटा होता है, जैसे कि अपने डीवीडी रेटर का पोर्ट साइज जितना। तो मेरे पास ये 9.5 mm का यूनिवर्सल कैडी है, जिसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। इसके साथ आपको कुछ स्क्रूज एंड एक छोटा सा स्क्रू ड्राइवर भी देखने को मिल जाता है। तो चलिए अब हम इस डीवीडी ड्राइव को अनप्लग कर लेते हैं। इसे आप आपके लैपटॉप के बैक पैनल को खोले बिना ही सिर्फ एक ही स्क्रू को निकाल के ओपन कर सकते हो। अब हम इसमें अपने हार्ड डिस्क को इंस्टॉल करके अच्छे से फिट कर लेना होगा। उसके बाद इस इमेज में दिए गए अनुसार हमें स्क्रूज को लगाना होगा ताकि हमारी हार्ड डिस्क स्लिप ना हो। इसे अपने लैपटॉप में अच्छे से फिक्स करने के लिए हमें इस कैडी में सेम वही चीज ऐड करनी होगी जो अपनी डीवीडी रोम पे लगी हुई है। तो पहले हम इस क्लिप को डीवीडी में से निकाल के सेम वही डायरेक्शन में इस कैडी पे लगाएंगे। ध्यान रखिए दोस्तों, सेम वही डायरेक्शन में इसे यहां पर इंसर्ट करना होगा। उसके बाद इस पार्ट को भी निकाल के इस कैडी में लगाना होगा।
ताकि यहाँ पर किसी टाइप का गैप ना दिखे, क्योंकि ये थोड़ा ऑड दिखता है। तो पहले हमें इस कवर को डीवीडी राइटर से निकालना होगा। उसके लिए हमें इस होल में किसी भी नीडल से प्रेस करना होगा। उसके बाद जो भी स्क्रूज है उन्हें निकालकर इस कवर को ध्यान से अनप्लग करना होगा। इसे थोड़ा ध्यान से करना होगा, अगर थोड़ी सी भी गड़बड़ी करोगे तो ये टूट सकता है। अब हम इस कैडी के कवर को निकाल के इस डीवीडी वाले कवर को कैडी में फिक्स कर देंगे। अब आप आसानी से इसे अपने लैपटॉप में इंसर्ट कर सकते हो। अगर आपको कोई भी मुश्किल लगे तो आप लैपटॉप के बैक पैनल को ओपन करके भी इसे अटैच कर सकते हो। उसके बाद हमें इसे अच्छे से क्लोज कर देना होगा। अब हम देखेंगे कि हमारी जो हार्ड डिस्क है यहाँ पर शो कर रही है या नहीं। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पर मेरी वाली हार्ड डिस्क तो शो नहीं कर रही, लेकिन यहाँ पर चिंता करने की कोई बात नहीं है। आप सिंपली डिस्क मैनेजर में जाकर इस अनअलोकेटेड हार्ड डिस्क को सिलेक्ट करके न्यू सिंपल वॉल्यूम में जाके नेक्स्ट क्लिक कर दो। बस इतना ही, आपका हार्ड डिस्क यहां पर शो करने लगेगा। तो यहां पर आप देख सकते हो अब मेरी हार्ड डिस्क शो कर रही है। तो यह था दोस्तों पूरा पहला पार्ट। अगर आप अपने लैपटॉप में रियल परफॉर्मेंस चाहते हो, जैसे कि लैपटॉप फास्टली बूटअप होना या फिर कोई भी ऐप्स फास्ट ओपन होना चाहते हो, तो आप सिंपली आपका जो विंडोज ओएस है उसे एसएसडी में नए से इंस्टॉल करना होगा, या फिर आपका जो पुराना ओएस है उसे एसएसडी में क्लोन करना होगा। अगर आप क्लोन का ऑप्शन चूज करते हो तो आपके लैपटॉप में एक ही हार्ड डिस्क का स्लॉट होने की वजह से उसे आप हार्ड डिस्क को निकालने से पहले ही परफॉर्म करना होगा। तो अब विंडोज ओएस को कैसे क्लोन करना है ये जानने के लिए आप इस नीचे वाले वीडियो को देख सकते हो, या फिर आपके लैपटॉप में M.2 SSD या फिर रैम को कैसे अपग्रेड करना है जानने के लिए आप इस राइट वाले वीडियो को देख सकते हो। और मोर यूजफुल वीडियोस के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो दोस्तों। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।